तो ये है वीवो का Y16 जिसको कस्टमर ने कहीं ओपन करवाया था, बट उसने तो फ़ोन के चिथड़े उड़ा दिए, बैक पैनल वगैरह ख़राब करके रख दिए। बट मैंने क्राउन का डिस्प्ले उठाया फटाफट से, देखिए बैटरी उठा लिया। बैटरी अलग करने के बाद फ़ोन का इसका जो है सारी चीज़ें अलग करने के बाद पार्ट्स वगैरह डिस्प्ले अलग कर दिया हमने, क्लीनिंग कर दिया फटाफट से। इसकी जाली वगैरह जो है अलग हो चुकी है। कैमरा पहले हटाते हैं हम, क्योंकि कैमरा फर्स्ट सेफ, कैमरा बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। एक भी स्क्रैच आने के बाद कैमरे में क्वालिटी नहीं हो जाती है दोस्तों, इसलिए सबसे पहले ये। उसके बाद हमने फटाफट से इसका ग्लूस वगैरह हटा लिए, फिर उसके बाद थिनर ब्रश से साफ़ कर लिया अपना बेस्ट क्वालिटी का ये ग्लू। इसको पेस्ट डिस्प्ले लगकर बिल्कुल रेडी, चकाचक। लाइक करें फटाफट से।